Hello bachon, let's read the questions. The question says that the name of Mary Malone. The name of Mary Malone is related with the disease. Option A typhoid, option B pneumonia and option C dengue and option D AIDS. क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो मैरी मेलोन है वो किससे रिलेट होता है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन के लिए क्या होगा, एक की कॉन्सेप्ट समझना होगा। और वो जो की कॉन्सेप्ट है उसको ध्यान देते हैं। तो ये की कॉन्सेप्ट होगा टाइफाइड। टाइफाइड टाइफाइड क्या होता है उसके बारे में समझते हैं। टाइफाइड क्या है, एक टाइप का बैक्टीरियल डिजीज है। इट इज़ अ बैक्टीरियल डिजीज एंड इट इज़ कॉज्ड बाय ए साल्मोनेला टाइफी। ये साल्मोनेला टाइफी इसको क्या करता है, डिजीज कॉज करता है। इट इज़ कॉज्ड बाय साल्मोनेला टाइफी। नेक्स्ट अगर बात करें इसके बारे में कि जो बैक्टीरियल डिजीज़ है इसके अंदर क्या देखने को मिलता है, हाई फीवर होता है 39 टू 60 डिग्री सेल्सियस और उसके साथ कॉन्स्टिपेशंस होता है। हाई फीवर, कॉन्स्टिपेशंस, कॉन्स्टिपेशंस कॉन्स्टिपेशंस और हेडेक होता है। हेडेक और भूख कम हो जाती है, लॉस ऑफ एपेटाइट। हेडेक एंड लॉस ऑफ एपेटाइट ये देखने को मिलता है। और नॉर्मली देखा गया है कि इसके लिए जो कन्फर्मेटरी टेस्ट होता है वो वाइडल टेस्ट करते हैं। और इसकी जो कैरियर थी इस डिजीज की, टाइफाइड की जो कैरियर थी वो थी मैरी मेलोन। जो मैरी मेलोन है, मैरी मेलोन, मैरी मेलोन मेरोन, और जिसको निक नेम है टाइफाइड मैरी। इसको टाइफाइड मैरी भी बोला जाता है। टाइफाइड मेरी क्या क्या थी, इट इज़ अ कैरियर ऑफ टाइफाइड। ये पूरे कैरियर कहलाती है टाइफाइड की। इट इज़ द कैरियर ऑफ टाइफाइड। सो हमारा जो फाइनल आंसर होगा, फाइनल आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर ए, टाइफाइड। निमोनिया की बात करें, निमोनिया के अंदर क्या होता है, ये एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। इसके अंदर जो है रिस्पिरेशनल और ब्रेक हो जाता है और हमारा जो सीवियर कंडीशंस में नील्स वगैरह ब्लू हो जाता है। एड्स जो है एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड एसटीडीज है जो एचआईवी फैलाता है। और ऐसे ही मॉस्किटो डिजीज़ कॉज करता है डेंगू। तो जो हमारा फाइनल आंसर होगा ऑप्शन ए। होप यू अंडरस्टूड इट वेल, बेस्ट ऑफ लक।